जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेहरान की बैक सीट जिस पे बैठा जाता है, ये सीट ये अक्सर यूँ होता है कि जब जंप में आवाज़ करती है या इसकी फ़िटिंग सही नहीं हुई होती, जब ब्रेक लगाते हैं ये आगे गिर जाती है। ये देखें मतलब ये लूज़ होने की वजह से ये ऐसे, ठीक है। इसको प्रॉपर लगाने का किस तरह क्या तरीका है वो मैं इसमें बताता हूँ। आपने अगर आपकी सीट ऐसे लूज़ है, गिर जाती है, आवाज़ करती है जंपों में, तो आपने ये इस वीडियो के मुताबिक आपने इस सीट को बिठाना है कि ठीक है। ये देखें दोस्तों, ये सीट के दो लॉक हैं, एक ये लॉक है, एक वो लॉक है, वो देखें ये वाला, ठीक है। अब इसको लगाना पता कैसे है, ये बॉडी के अंदर दो सुराख हुए हुए हैं, ये देखें, ठीक है। ये बॉडी में दो सुराख हुए हुए हैं। आपने सबसे पहले इसको ऐसे इसके अंदर, ये देखें ऐसे, ये एक बैठ गया, ये देखें, ये चेक कर लें, ठीक है। ये एक बैठ गया। इसी तरह इसके दूसरी साइड पे मैं आपको इसमें बिठा के दिखाता हूँ। ये देखें, ये ऐसे दूसरी साइड में बैठ गया, ये रेगजीन के अंदर से, ये देख रहे हैं। अब इसको आपने ऐसे ऐसे दबा देना है, ये देख लें, ठीक है। अब ये बिल्कुल प्रॉपर बैठ गई है नक्कों में। अब ये ब्रेक मारने से भी आगे नहीं होगी और जंपों में भी आवाज़ नहीं देगी, बिल्कुल साउंड हो जाएगी सीट, ठीक है। थैंक यू।